So hi everyone, am I audible and visible properly to you people? So it's all right. Okay, let's continue it. First of all, let me introduce myself. My name is Vinita and I'm a verified educator on Unacademy. I'm also taking live classes on Unacademy Plus. My popular courses include अभी जो upcoming courses हैं और जो currently running courses हैं. एक तो revision course अभी चल रहा है environment and ecology का completely for prelims 2019 के लिए targeting 2019 prelims. Environment and ecology through MCQs as well as the theoretical revision course. So it's available on Unacademy Plus. June में मेरे दो courses आ रहे हैं. One is environment and ecology. The other one is mathematics optional. So all those people who are opting for mathematics as their optional paper for 2019 or 2020 going to appear in 2019 as well, they can also join this course. You can subscribe for 3 months, 6 months or 12 months because ये 3 months का course चलेगा और इसके अंदर there will be 80 classes, 80 sessions of 2 hours ड्यूरेशन ईच. हर एक क्लास की ड्यूरेशन जो होगी वो 2 आवर्स होगी. एंड यू कैन सब्सक्राइब फॉर अनअकैडमी प्लस. दिस इज माई रेफरल कोड एंड यू कैन कॉन्टैक्ट मी. यू कैन रीच टू मी ऑन अनअकैडमी लर्नर्स ऐप एज वेल टू गेट डिस्काउंट. ऑलराइट, सो दिस इज माई रेफरल कोड इन ऑर्डर टू गेट 10% डिस्काउंट, 10% ऑफ. सौरभ, देर इज़ दिस टू कोर्सेज जो अभी आ रहे हैं, एनवायरनमेंट इकोलॉजी एंड डिजास्टर मैनेजमेंट एंड मैथमेटिक्स ऑप्शनल कोर्स. बाकी और जो कोर्सेज दिस आर अवेलेबल ऑन अनअकैडमी प्लस वेबसाइट. सो एमसीक्यूज हम यहाँ पर कवर करें. मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फ्रॉम वेरियस एरियाज. करंट अफेयर्स भी इसके अंदर है. इसके अंदर पॉलिटी, एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी और आर्ट एंड कल्चर, ये सारा हम बेसिकली फोकस करेंगे. Consider the following statements about the Election Commission of India. The Chief Election Commissioner is appointed by the President of India. It enjoys the same kind of independence that the judiciary enjoys. Once appointed, the Chief Election Commissioner is fully answerable to the government for its powers and responsibilities. Which one is correct? One only, two and three only, one and three only, one and two only. So, yahan par aap bataiye mujhe. So which one is correct here? So just give me 2 minutes guys, give me just few minutes. So tell me the right answer of this question. So the right answer of this question is D basically. One and two only is correct. Third one is not correct. Once appointed, the Chief Election Commissioner is fully answerable to the government for its powers and responsibilities. So basically, Election Commission of India, this you all know that it is an independent body. It is not answerable to the government, and answerability on the day-to-day matters and even major policy decisions can tend to erode its independence and autonomy. And that is why it is not answerable to anyone. Its autonomy is central to the Indian democracy, hence
third statement is incorrect here. बाकी जो first statement है that is correct. Chief Election Commissioner is appointed by the President. अब आप मुझे इसमें बताओ कि इसमें कितने members हो सकते हैं, कितने members होते हैं, उनका after retirement can they be reappointed कहीं और पर appointment के लिए वो eligible होते हैं या नहीं होते हैं. It enjoys the, और उनका removal कैसे होता, how the Chief Election Commissioner is removed, you tell me in the comment section. Alright, it enjoys the same kind of independence that the judiciary enjoys. This is also correct. Security of tenure, salary charged is on the Consolidated Fund of India. Independence होते हैं from government interferences, different process of impeachment, etc. ये सारी चीज़ें इसके अंदर होती हैं. Which of the following do not come under the original jurisdiction of the Supreme Court? Interstate water disputes, matters related to the Finance Commission is sued by a private citizen against the center or a state. One and two only, and only three, two and three, all of the above. So which one is correct here? So tell me the right answer, guys, here. Just give me a few minutes, just 2 minutes. Okay, so what should be the right answer? So the right answer of this question is D basically. D, all of the above are correct. Other disputes of commercial nature between center and states, ye bhi handle karte. Question of political nature, they do not come under the original jurisdiction of the Supreme Court. ओरिजिनल जुरिस्ट्रिक्शन का मीनिंग आप मुझे बता सकते हो, ओरिजिनल जुरिस्ट्रिक्शन और कौन कौन से जुरिस्ट्रिक्शंस होती हैं, व्हाट इज़ द नंबर, आर्टिकल नंबर, आर्टिकल कौन सा है, आर्टिकल कौन सा जिसमें जुरिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो कवर्ड है. अदर डिस्प्यूट्स ऑफ कमर्शियल नेचर बिटवीन द सेंटर एंड द स्टेट्स, क्वेश्चन ऑफ पॉलिटिकल नेचर, डिस्प्यूट्स अराइजिंग आउट ऑफ प्री कॉन्स्टिट्यूशनल अग्रीमेंट और ट्रीटी एट्सेट्रा, ऑल्सो डू नॉट कम अंडर द ओरिजिनल जुरिस्ट्रिक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. आगे आपको क्वेश्चन आता है, कंसीडर द फॉलोइंग विद रेफरेंस टू पार्लियामेंट्री कंट्रोल ओवर द बजट. डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमिटी हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ड्राफ्ट एंड क्रिएट द एनुअल बजट. एस्टिमेट्स कमिटी कैन इम्पोज कट्स ऑन द बजट इफ द गवर्नमेंट कैन नॉट जस्टिफाई एक्सपेंडिचर ऑन ए पर्टिकुलर हेड. नो मनी फ्रॉम द कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया कैन बी विदड्रॉन विदाउट द कंसेंट ऑफ द पार्लियामेंट. करेक्ट आंसर आपको चूज करना, थ्री ओनली, वन एंड टू ओनली, वन एंड थ्री ओनली, टू ओनली. सो विच वन इज करेक्ट हियर. Actually, I'm searching for a PPT. There was this PPT in which I covered some really important MCQs, current affairs based MCQs. So that's what I was searching, I was looking for. Then you got impatient and I could not search. So the right answer of this basically parliamentary control over the budget. अब पार्लियामेंट के अंदर कमिटीज़ होती हैं,
डिफरेंट कमिटीज़ होती है, डिफरेंट प्रोसीजर होता है उनका, उनके मेंबर्स आपको याद रखने हैं, किसमें लोकसभा के मेंबर्स होते हैं, किसमें लोकसभा राज्यसभा दोनों के मेंबर्स होते हैं. अब यहाँ पे थ्री ओनली इज करेक्ट. जो फर्स्ट स्टेटमेंट है डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमिटी, इट्स नॉट द डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमिटी बेसिकली, इट्स डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स विच हैज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ड्राफ्ट एंड क्रिएट द एनुअल बजट. सो दैट इज वाई द फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग. सेकेंड स्टेटमेंट इज सेइंग दैट एस्टिमेट्स कमिटी कैन इम्पोज कट्स ऑन द बजट इफ द गवर्नमेंट कैन नॉट जस्टिफाई एक्सपेंडिचर ऑन ए पर्टिकुलर हेड. इट इज एक्चुअली एस्टिमेट्स कमिटी क्या करती है, सिर्फ एग्जामिन करती है द इकोनॉमिक एफिशिएंसी एंड रैशनल, जो भी गवर्नमेंट स्कीम एक्सपेंडिचर जिसके जो प्रोजेक्ट है जिसके लिए एक्सपेंडिचर प्रपोज किया गया है, तो उसको एग्जामिन करती है एंड दैट टू आफ्टर द बजट हैज बीन इनएक्टेड. सो यहाँ पर कोई भी कट सजेस्ट करना इट इज नॉट अंडर एस्टिमेट्स कमिटी के अंदर नहीं होता है. थर्ड स्टेटमेंट इज डेफिनेटली करेक्ट कि कोई भी मनी, इफ द मनी इज टू बी विदड्रॉन फ्रॉम कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, इट कैन बी विदड्रॉन, इट कैन नॉट बी विदड्रॉन विदाउट द कंसेंट ऑफ द पार्लियामेंट. उसको विदड्रॉ नहीं कर सकते हैं पार्लियामेंट के कंसेंट के बिना. सो ए इज द करेक्ट आंसर, ए इज द करेक्ट आंसर. आगे आपका क्वेश्चन आता है द प्रेजिडेंट कैन डिसमिस ए कैबिनेट मिनिस्टर हु इज ऑल्सो एन MP विद कंसेंट फ्रॉम द स्पीकर. The recommendation of the Prime Minister, a show cause not issued to the judiciary, the application of doctrine of pleasure of the President. President can dismiss a cabinet minister who is also a member of parliament with the consent from the speaker. And the recommendation of the Prime Minister, a show cause not is issued to the judiciary. And the fourth option is via a doctrine of pleasure of the President. नो लेट्स कंटिन्यू, वी विल कवर दोज करंट अफेयर्स इन सम अदर लेसन. हम किसी और लेसन में उसको कवर कर लेंगे, डोंट वरी. सो यस, बेसिकली द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज बी, डेफिनेटली प्रेजिडेंट डिसमिस करता है बिकॉज प्रेजिडेंट जो होता है नॉमिनल हेड होता है, रियल हेड प्राइम मिनिस्टर होते हैं. तो प्राइम मिनिस्टर की रिकमेंडेशन के बाद ऑल ऑफ द एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी पावर्स वेस्टेड इन द प्रेजिडेंट कैन ओनली बी एक्सरसाइज्ड आफ्टर गेटिंग आफ्टर रिकमेंडेशन टेकन फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, विद द हेल्प ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो कैबिनेट. सो टू डिसमिस ए मिनिस्टर इंक्लूडिंग कैबिनेट मिनिस्टर्स द प्रेजिडेंट needs to take the consent of the Prime Minister. Alright, so this is a simple question, that it was quite simple. Consider the following statements about the powers of the National Commission for SCs. It has the power of a civil court while trying specific cases. It is also required to discharge similar functions in respect of the Anglo-Indian community as it does with respect to the SCs. The central government and the state governments are required to consult the commission on all major policy matters which are affecting the scheduled caste. 1 and 2 only, 2 and 3, 1 and 3, all of the above. So which one is correct here? Yes, all of the above is correct here. सारे इसके अंदर सही है. All are the powers and functions of the National Commission for SCs. कई सारे केसेस में इट हैज़ द पावर ऑफ ए सिविल कोर्ट अनलेस एक कोई पर्टिकुलर केसेस अगर आते हैं तो. अब पर्टिकुलर केसेस कौन से हो सकते हैं, दे कैन आस्क यू द पर्टिकुलर अफेयर्स एज वेल. तो यहाँ पर लाइक समनिंग एंड एनफोर्सिंग द अटेंडेंस ऑफ एनी पर्सन फ्रॉम एनी पार्ट ऑफ इंडिया एंड एग्जामिनिंग हिम ऑन ओथ. उसके बाद रिक्वायरिंग द डिस्कवरी एंड प्रोडक्शन ऑफ एनी डॉक्यूमेंट, रिसीविंग एविडेंस ऑन एफिडेविट्स, रिक्विजिशनिंग एनी पब्लिक रिकॉर्ड फ्रॉम एनी कोर्ट और ऑफिस, इशूइंग समन्स फॉर द एग्जामिनेशन ऑफ विटनेसेस एंड डॉक्यूमेंट्स. सो डी इज द राइट आंसर. दिस आर द पावर्स ऑफ द कमीशन. इट वर्क्स एज ए सिविल कोर्ट बट इन सम केसेस पर्टिकुलरली इन ऑल दिस मैटर्स इट वर्क्स एज इट वाइल ट्राइंग स्पेसिफिक एरियाज. राइट, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है. नेक्स्ट क्वेश्चन आपको आता है
उसके बाद आपका क्वेश्चन आता है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, ब्लैक सोयल्स आर रिच इन आयरन, मैग्नीशिया एंड एल्यूमिना, लेटराइट सोयल्स आर रिच इन लाइम, आयरन ऑक्साइड एंड एल्यूमिनियम कंपाउंड्स, वन ओनली, टू ओनली, बोथ ऑफ द अबव, नन ऑफ द अबव. ब्लैक सोयल इज रिच इन आयरन, मैग्नीशिया एंड एल्यूमिना. इन द सेकेंड स्टेटमेंट सेज दैट लेटराइट सोयल आर रिच इन लाइम, आयरन ऑक्साइड एंड एल्यूमिनियम कंपाउंड. सो द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज बेसिकली ए. ए इज द राइट आंसर, बी नहीं है. केमिकली द ब्लैक सॉइल्स आर रिच इन लाइम, आयरन, मैग्नीशिया एंड एल्यूमिना. दे ऑल्सो कंटेन पोटाश बट दे लैक इन फॉस्फोरस, नाइट्रोजन एंड ऑर्गेनिक मैटर. दे लैक इन फॉस्फोरस, नाइट्रोजन एंड ऑर्गेनिक मैटर. लेटराइट सॉइल जो होती है विद रेन, लाइम एंड सिलिका आर लीस्ट अवे, एंड सॉइल्स रिच इन आयरन ऑक्साइड एंड एल्यूमिनियम कंपाउंड्स आर लेफ्ट बिहाइंड. सो दिस सॉइल्स आर वेरी पुअर इन ऑर्गेनिक मैटर, नाइट्रोजन, फॉस्फेट एंड कैल्शियम, वाइल आयरन ऑक्साइड एंड पोटाश आर इन एक्सेस. मैंने आपसे यहाँ पर यह पूछा था कि सेल्फ प्लॉइंग सॉइल किसको बोलते हैं, तो यहाँ पर यह सॉइल जो है इसमें रिच नहीं होती, दिस आर एक्चुअली लीस्ट अवे लेटराइट सॉइल के अंदर. सो सेकेंड स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट, फर्स्ट स्टेटमेंट इज करेक्ट, वन ऑलवेज द करेक्ट आंसर. ठीक है, लाइम एंड सिलिका ऑलरेडी लीच अवे हो जाते हैं, तो इट इज़ वेरी मच पुअर इन दैट, और आयरन ऑक्साइड एंड एल्यूमिनियम ऑक्साइड कंपाउंड्स आर लेफ्ट बिहाइंड. ओके, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, द सोयल डेवलप्स एंड क्रिस्टलाइन इग्नियस रॉक्स इन एरियाज ऑफ लोअर रेनफॉल. दे आर जनरली पुअर इन नाइट्रोजन, फॉस्फोरस एंड ह्यूमस. दे आर फर्टाइल वैन फाइन ग्रेन एंड आर पुअर इन फर्टिलिटी वैन दे आर कोर्स ग्रेन. बड़े पार्टिकल्स होते हैं, देन दे आर पुअर इन फर्टिलिटी. लेटराइट सोयल, ब्लैक सोयल, रेड एंड येलो सोयल, नन ऑफ द अबव. जल्दी जल्दी बताओ, क्योंकि वी विल डिस्कस क्वालिटी ऑफ क्वेश्चंस अगर आप जल्दी जल्दी बताओगे तो. सो विच वन इज करेक्ट हियर, दिस इज वेरी वेरी सिंपल बेसिक क्वेश्चन है. सी यस 100% सी, इट्स रेड एंड येलो सोयल गाइज, सी इज द राइट आंसर. सो ऑल दोज पीपल हु आर सेइंग आयुष एंड ऑल दोज पीपल हु आर सेइंग सी, यस परविंदर, सी इज द राइट आंसर. अनन्या, सी इज द राइट आंसर. ओके, सो येस, रेड सॉयल डेवलप्स एंड क्रिस्टलाइन इग्नियस रॉक्स इन द एरियाज ऑफ, जहाँ पर कम रेनफॉल होती है, लाइक फॉर इंस्टांस डेक्कन प्लेटो का ईस्टर्न एंड सदर्न पार्ट है. ऑल दिस थिंग्स यू मस्ट हैव स्टडीड ना. अलोंग द पीडमोंट जोन ऑफ द पीडमोंट जोन ऑफ द वेस्टर्न घाट्स, लॉन्ग स्ट्रेच ऑफ एरिया इज ऑक्यूपाइड बाई रेड लॉमी सॉइल. अपने सॉइल के वो देखी होगी सॉइल प्रोफाइल्स इंडिया के अंदर, इंडिया का मैप अकॉर्डिंग टू द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सॉइल. येलो एंड रेड सॉइल्स आर ऑल्सो फाउंड इन द एरियाज ऑफ उड़ीसा एंड छत्तीसगढ़. ठीक है, रेडिश क्यों होती है, बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ आयरन इन क्रिस्टलाइन एंड मेटामॉर्फिक रॉक्स. येलो कब होती है, इट लुक्स येलो इन हाइड्रेटेड फॉर्म. जब हाइड्रेटेड फॉर्म में होती है देन इट लुक्स येलो. ठीक है, तो रेड एंड येलो सॉइल के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये. विच ऑफ द फॉलोइंग आर नॉट द ट्रिब्यूटरीज ऑफ रिवर कावेरी, इनमें से कौन सी कावेरी की ट्रिब्यूटरी नहीं है. कबिनी, भीमा एंड देन अमरावती, कोयना, मंजिरा. 1, 3, 1, 2, 3, 1, 4, 5, 2, 4, 5. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट द ट्रिब्यूटरी ऑफ कावेरी रिवर. भीम रिवर है, कबिनी रिवर, अमरावती रिवर, कोयना रिवर, मंजिरा रिवर. Quickly, this is very simple.
नोट द ट्रिब्यूटरीज ऑफ कावेरी. सो यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड यूज करो. यस, टू इज नॉट ए ट्रिब्यूटरी ऑफ कावेरी. सो यस, टी इज द राइट आंसर. कावेरी की ट्रिब्यूटरी है शिमसा है, हेमवती है, अर्कावती है, कपिला है, लक्ष्मण तीर्थ है, कबिनी, लोकपावनी एंड भवानी, नॉयल रिवर है, अमरावती रिवर है. मंजिरा इज द ट्रिब्यूटरी ऑफ गोदावरी रिवर. एंड भीम एंड कोयना आर द ट्रिब्यूटरी ऑफ विच रिवर. कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं ये सारी, भीम एंड कोयना रिवर, मंजिरा. अच्छा, कावेरी रिवर के ऊपर एक कावेरी रिवर जहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट होती है, डिवाइड होती है, वहाँ पर एक आइलैंड है, एक आइलैंड फॉर्म होता है जब उसके बाद जब ये रीजॉइन होती है ना, एट दैट टाइम एन आइलैंड इज फॉर्म. कैन यू नेम दैट आइलैंड? उस आइलैंड का नाम बता सकते हो? वट इज द नेम ऑफ दैट आइलैंड? आगे आपका क्वेश्चन आता है, विच ऑफ द फॉलोइंग आर द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द सबमर्जेंट कोस्ट लाइन्स? ड्राउंड रिवर वैलीज, वेव कट प्लेटफॉर्म, प्रेजेंस ऑफ जॉर्ड्स, जॉर्ड्स जो एक होते हैं ना, ग्लेशियल लैंडफॉर्म्स होते हैं टाइप्स, ओशियन लैंडफॉर्म्स. वन एंड टू, टू एंड थ्री, वन एंड थ्री, वन टू एंड थ्री. सो विच वन इज करेक्ट हियर? यस, अमरावती इज ए ट्रिब्यूटरी ना, सो थर्ड वन इज ए ट्रिब्यूटरी. सो टू, फोर, फाइव इज इनकरेक्ट ना. भीम और कोयना जो है वो कृष्णा के ट्रिब्यूटरीज है. मंजिरा गोदावरी की सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है. जिसके ऊपर कौन सा डैम है? विच डैम इज लोकेटेड ऑन मंजिरा रिवर? और मंजिरा राइट बैंक है या लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है? अब मुझे बताओ ये चीज. ओके, इसका मैं आपको हिंट दे देती हूँ. जैसे कि सी केव्स होते, सी केव्स हो गए, या फिर वेव कट प्लेटफॉर्म्स, ये सारे एक के ही हैं. मतलब सी केव्स, वेव कट प्लेटफॉर्म, ये अलग उसके हैं. ड्राउंड रिवर वैल्यूज, वेव कट प्लेटफॉर्म, प्रेजेंस ऑफ जोट्स, ये कौन से हो सकते हैं? सो बेसिकली द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज सी, वन एंड थ्री. सेकेंड वन जो है ये एमर्जेंट कोस्ट लाइन का, इट्स नॉट ए पार्ट ऑफ सबमर्जेंट कोस्ट लाइन. सबमर्जेंट कोस्ट का मतलब होता है द कोस्ट विच इज फ्लडेड बाय द ओशन वाटर्स बिकॉज ऑफ द राइज इन सी लेवल, राइज इन द एलिवेशन ऑफ द सी लेवल एट दैट लोकेशन. इट कैन बी बिकॉज ऑफ एनी बिकॉज ऑफ एनी रीजन, ग्लेशियर मेल्ट होना, किसी भी रीजन से हो सकता है फ्लडिंग. तो फीचर्स क्या क्या हो सकते हैं? दिज आर लाइक ड्राउंड रिवर, ड्राउंड रिवर्स वैलीज, और जिनको रियाज भी बोलते हैं, ये भी नाम आपका पूछा जा सकता है. ड्राउंड ग्लेशिएटेड वैलीज, जिनको जोट्स बोलते हैं, ठीक है, जोट्स बोलते हैं. एंड उसके बाद एस्चुराइज जो होते हैं, दिज आर ऑफ्टन द ड्राउंड माउथ्स ऑफ द रिवर्स, जो एक तरह से एकदम से सी के अंदर जो मिलती है रिवर्स, मार्ट द माउथ ऑफ द रिवर. एस्चुरीज जो होते हैं, थिन जोन होता है. द वेस्टर्न कोस्टल प्लेन ऑफ द इंडियन सब कॉन्टिनेंट आर एग्जाम्पल्स ऑफ सबमर्जेंट कोस्ट लाइन. वेस्टर्न कोस्टल प्लेन. एमर्जेंट कोस्ट इज बेसिकली द टेक्टोनिक अपलिफ्टमेंट, इस जिसमें लैंड पार्ट अपलिफ्ट हो जाता है, सी लेवल जो होता है वो नीचे चला जाता है, एमर्जेंट कोस्ट लाइन उसको बोलते हैं. इसके पार्ट्स कौन से हैं? जैसे कि रेस्ड बीचेस हैं, वेव कट प्लेटफॉर्म है, सी केव्स हैं, ऑल दीज आर द पार्ट्स ऑफ एमर्जेंट कोस्ट लाइन्स. ऑलराइट, सो सेकेंड वन इज नॉट देयर, सो द राइट आंसर इज सी बेसिकली, वन एंड थ्री. द रॉक आर्ट ऑफ बिम्बेदका बिलोंग्स टू विच ऑफ द फॉलोइंग पीरियड्स? बिम्बेदका रॉक आर्ट बिलोंग्स टू विच ऑफ द फॉलोइंग पीरियड्स? अपर पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, चालकोलिथिक? वन एंड टू ओनली, टू एंड थ्री ओनली, वन एंड थ्री ओनली, वन, टू एंड थ्री ओनली.
So yes, the right answer of this question is D basically. The rock art of Vimbetka is classified into various groups on the basis of its styles. Ye teen period se belong karti, upper paleolithic, mesolithic period and chalcolithic period. After period 3, there are 4 successive periods. So ye teeno period se belong karti Vimbetka rock art. Theek hai? Sabse prehistoric rock arts hai, oldest rock art sites hai. Okay. So D is the right answer. आगे आपका क्वेश्चन आता है विच ऑफ द फॉलोइंग आर द नियोलिथिक साइट्स. इनमें से कौन से नियोलिथिक साइट है, कुनूल केव्स, पयमपाली और उसके बाद मेहरगढ़ एंड दावजाली हार्डिंग. इनमें से कौन सी जो है नियोलिथिक साइट्स हैं. वन एंड टू ओनली, टू थ्री एंड फोर ओनली, थ्री एंड फोर ओनली, ऑल ऑफ द अबव. सो विच ऑफ द फॉलोइंग आर द नियोलिथिक साइट्स. फर्स्ट का सबको पता होना चाहिए, कुर्नूल केव्स कौन से पीरियड से बिलोंग करती हैं. कुर्नूल केव्स एलिमिनेशन मेथड यूज़ करो, आराम से हो जाएगा. डी बी. देखो जो कुर्नूल केव्स हैं, आंध्र प्रदेश के केव्स हैं, आंध्र प्रदेश के अंदर, दे बिलोंग टू पैलियोलिथिक पीरियड. पैलियोलिथिक पीरियड से बिलोंग करते हैं. सो फर्स्ट वन इज़ कम्प्लीटली एलिमिनेटेड. और मेहरगढ़ तो सबको पता है, सो थर्ड वन इज़ डेफिनेटली करेक्ट. मेहरगढ़ तो सबको पता है ना, ओल्डेस्ट इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट है जो कि नियोलिथिक पीरियड से बिलोंग करती है. सो टू थ्री एंड फोर इज़ द राइट आंसर. सो बी इज़ करेक्ट आंसर. बी इज़ करेक्ट आंसर. फर्स्ट वन इज़ ए पैलियोलिथिक साइट, इट्स नॉट ए नियोलिथिक साइट्स. सेकेंड इज़ इन तमिलनाडु, पयमपाली इन कावेरी वैली. थर्ड जो है ये अफगानिस्तान पाकिस्तान बॉर्डर के ऊपर मेहरगढ़, विच इज़ ए नियोलिथिक साइट. और दावजाली हार्डिंग ये क्या पर है, असम के अंदर है. अच्छा आप मुझे एक क्वेश्चन का आंसर बताओ, आतंक आने एक क्या है, आतंक आने ये क्या चीज़ है. मैं आपको ऑप्शंस देती हूँ यहाँ पर. इट इज़ एंडेमिक स्पीसीज, तो आपके ऑप्शन है इट्स एन एंडेमिक बर्ड, स्पीसीज ऑफ एक्सटिंक्ट कम्युनिटी सेकेंड ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन है टॉलेस्ट ट्री ऑफ मणिपुर एंड फोर्थ ऑप्शन इज नन ऑफ द अबव. हाँ लार्जेस्ट ट्री है कहाँ कहाँ है. एक सेकेंड, नन ऑफ द अबव इज करेक्ट. बेसिकली नन ऑफ द अबव इज करेक्ट इन दैट क्वेश्चन. आगे आपको क्वेश्चन आता है विच ऑफ द फॉलोइंग आर द पार्ट ऑफ यूनेस्कोज वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व. इनमें से कौन सा वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व का पार्ट है. नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, मानस, नौकरेक और कच्छ बायोस्फीयर रिजर्व, ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व. 1, 2 एंड 5, 1, 3 एंड 5, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 5. यूज एलिमिनेशन मेथड, दिस इज क्वाइट सिंपल. सी इज़ नॉट राइट, दैट डज नॉट बिलोंग टू मणिपुर. वो अरुणाचल प्रदेश का टॉलेस्ट ट्री है, अरुणाचल प्रदेश का मदर रबर ट्री भी उसको बोला जाता है. दैट्स द टॉलेस्ट ट्री ऑफ अरुणाचल प्रदेश. ओके एलिमिनेट द ऑप्शंस.
एक और चीज़ मुझे बताना कि विच वन इज़ द रिसेंटली डिक्लेयर्ड बायोस्फीयर रिजर्व ऑफ इंडिया इन वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व. रिसेंटली एडिड बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व में? रिसेंटली एडिड बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा? यस, बी इज़ द राइट आंसर. बेसिकली 1, 3 and 5. यहाँ पर नीलगिरी, मानस, नौकरेक, कच्छ जो है इट्स नॉट ए बायोस्फीयर वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर ये नहीं है. ठीक है, तो अभी रिसेंटली डिक्लेयर्ड कौन सा? इट्स कंचनजंगा नेशनल पार्क विच इज़ डिक्लेयर्ड इन 2018. इट इज़ एडिड इन टू द वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व. तो टोटल 11 है. देर आर 11 बायोस्फीयर रिजर्व. टोटल कितने? 18 है, बट 11 आर द पार्ट ऑफ मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम. 11 जो है दे आर द पार्ट ऑफ मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम, जहाँ से क्वेश्चन आते हैं. कौन कौन से है? नीलगिरी है, तमिलनाडु, गल्फ ऑफ मन्नार, तमिलनाडु, सुंदरबंस, आपको पता वेस्ट बंगाल. और इसका क्वेश्चन अब की बार मिल सकता है बिकॉज दिस इज ऑल्सो एडेड इन टू वट वट वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस. नंदा देवी उत्तराखंड, नौकरेक मेघालय, पचमढ़ी एंड मध्य प्रदेश, एंड सिमलीपाल उड़ीसा. सिमलीपाल कोस्ट के ऊपर नहीं है, अंदर की साइड है. भीतर कनिका इज नॉट देयर. ओके, ग्रेट निकोबार इज देयर एंड अगस्त्य मलाय इज देयर केरला, अचानक मर अमरकंटक मध्य प्रदेश इज देयर, कंचनजंगा इज देयर. यस, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स अबाउट द इफेक्ट्स ऑफ स्पीसीज डाइवर्सिटी ऑन कम्युनिटी. स्पीसीज डाइवर्सिटी का इफेक्ट क्या होता है ऑन कम्युनिटी? हायर प्रोडक्टिविटी, हाई ईयरली वेरिएशन इन टोटल बायोमास, इंक्रीज इन रेजिस्टेंस टू इन्वेसिव एलियन स्पीसीज. 1 and 3, 2 only, 1 and 2 none of the above. इट्स आस्किंग इनकरेक्ट. इनकरेक्ट पूछा आपसे, इनकरेक्ट पूछा इसमें. नाउ कोरल्स इन अंटार्कटिक, दैट्स नॉट, ये बेसिकली क्या होती है? इन्वेसिव स्पीसीज है ये कोरल्स की. तो ये पूछ सकते हैं आपसे स्नोफ्लेक कोरल्स, दिस इज इन्वेसिव एलियन स्पीसीज ऑफ कोरल, डैमेज करते हैं ये कोरल्स को. कोल्ड वाटर एरियाज में पाई जाती है. अच्छा मुझे बताओ, जो कोल्ड वाटर कोरल्स होती है और जो ट्रॉपिकल कोरल्स होती हैं, व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन द टू? दोनों के अंदर एल्गी होती है क्या, या फिर एक के अंदर ही एल्गी होती है? जो सिम्बायोटिक एल्गी है, विच इज़ इट फाउंड इन ट्रॉपिकल एज वेल एज कोल्ड वाटर कोरल्स? सो द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज बी, बेसिकली. यस, टू ओनली. सेकेंड वन इज इनकरेक्ट बिकॉज देर इज नथिंग लाइक बायोमास. टोटल बायोमास हाउ विल इट दैट बी इम्पैक्टेड? यू कैनॉट से ना कि मतलब कैसे इम्पैक्ट क्या हो सकते हैं डाइवर्सिटी उन कम्युनिटी के ऊपर. और स्पीसीज डाइवर्सिटी का पैटर्न कितने टाइप से होता है? दो टाइप से होता है ना, लॉन्गिट्यूडिनल होता है एक तो, और एक स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप होता है. कैन यू टेल मी कि व्हाट डू वी मीन बाय द स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप पैटर्न? जो डाइवर्सिटी पैटर्न होता है वो दो टाइप से होता है, स्पीसीज एरिया और एक तरह से लॉन्गिट्यूडिनल पैटर्न होता है. तो स्पीसीज एरिया पैटर्न क्या होता है? आगे आपका क्वेश्चन आता है, विच ऑफ द फॉलोइंग एड्स नाइट्रोजन टू द सोइल? बर्निंग ऑफ कोल बाय मैन एंड देन डेथ ऑफ वेजिटेशन, एक्सक्रीशन ऑफ यूरिया बाय एनिमल्स. 3 only, 1 and 3, 2 and 3, 1, 2 and 3. सो विच वन इज करेक्ट हियर? See, 2 and 3. Yes,
C is the right answer here, 2 and 3, because burning of coal releases which gas? Kaun se gas release hoti? It's either CO2 or sulfur compounds, but nitrogen is never released by burning of coal. So it is the main source of atmospheric carbon dioxide. It has nothing to do with adding nitrogen to the soil. Nitrogenous waste products jo hote hai, they are released by living organisms. That remains jo hote organisms ke, aur jo urea ki wajah se they are converted back into inorganic ammonia by the bacteria. So ye sari cheeze. So C is the right answer there. C is the right answer. Aage aapka question aata hai, consider the following statements about bioplastics. Bioplastics can be made from used plastic bottles containing microorganisms. All bioplastics are biodegradable. Bioplastics can increase stratospheric ozone depletion compared to conventional plastics. 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3, none of the above. And what do we mean by the microplastics? Microplastics ka kya matlab hai? Aur India ke andar sabse zyada pollution kiski wajah se hota hai? Sabse zyada used plastic kaun sa hota hai? Abhi ek report aayi thi na plastics ke upar. To aapko ye sab pata hona chahiye, current affairs mein aapne padha hoga. So which one should be the right answer? Abhi ek report release ki gayi thi jisme ye clarify hua tha, it's actually the single use plastic which is used in India mostly, jo sabse zyada 50%, not only in India, it's all over the earth, single use plastic jo hai wo zyada use hota hai. Microplastics kya hote hain? A, C, okay. So let me tell you, first of all, the right answer of this question is C basically. Great, C is the right, Gokul Kumar. Yes, single use plastic, Ananya, that's right. It's single use plastic. Most pollution cause karte. Bioplastics, renewable biomass sources se jo derive hote hai, basically those are the bioplastics. So they can be made from used plastic bottles containing microorganisms, etc. And se banaya ja sakta unko. Third one is also correct. Bioplastics can increase stratospheric ozone depletion as compared to conventional plastics. Not all bioplastics are biodegradable. Theek hai, ye cheez yaad rakhna. Nor biodegrade more readily than commodity fossil fuel derived plastics. Sare jo hain biodegradable nahi hote hain. Alright, so next question hum dekhte hain yahan par. Okay, which of the following ingredients can be used for the production of ethanol for biofuels? Broken rice, rotten potatoes, corn, 1 and 3 only, 2 and 3 only, 1 and 2 only, 1, 2 and 3. So which one is right answer? Yes, D is the right answer, because biofuels production of ethanol, all the jo bhi like food products hote hain, used food products, or it can be any kind of like broken rice, vegetables, etc. Ye sab isme use kiya ja sakta hai. Rotten potatoes, corn, vegetation, fruits, etc. Ye sab isme food products basically use kar sakte hain. 1, 2 and 3 are right here. All the following ingredients can be used. Aage aapka question aata hai, consider the following statements about Convention on Wetlands of International Importance. It is the only global treaty to focus on a single ecosystem, that is wetlands. The convention was signed under the Wetlands International, a global organization to sustain and restore wetlands. 1 only, 2 only, both 1 and 2, neither 1 nor 2. Yes. So isme batao mujhe kya answer ho sakta hai? So think about it.
सो द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज वन ओनली, वॉन्ट अटेम्प्ट. दिस इज क्वाइट ईजी. पहली बात तो इट इज़ नॉट अंडर वेटलैंड इंटरनेशनल. वेटलैंड इंटरनेशनल इज एन एनजीओ, वो एक सेपरेट एनजीओ है डीलिंग विद द वेटलैंड कंजर्वेशन. एंड फर्स्ट स्टेटमेंट इज करेक्ट, इट इज द ओनली ग्लोबल ट्रीटी एंड इट इज सक्सेसफुल ट्रीटी टू फोकस ऑन ए सिंगल इकोसिस्टम वेटलैंड्स के लिए. ठीक है, जैसे ओजोन डेप्लेशन के लिए मॉन्ट्रियल है, उसी तरह से ये ए इज द राइट आंसर, वन ओनली कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस. आगे आपका क्वेश्चन आता है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स अबाउट बेलमोंट फोरम. इंडिया एंड चाइना आर द ओनली एशियन कंट्रीज टू बी मेंबर्स ऑफ द बेलमोंट फोरम. मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज रिप्रेजेंट्स इंडिया एज ए मेंबर ऑफ बेलमोंट फोरम. ओनली वन, ओनली टू, बोथ वन एंड टू, नाइदर वन नॉट टू. सो विच वन इज करेक्ट हियर? सो ऑल द पीपल वर रॉन्ग. दिस इज आपकी बुक में सीधा एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है दैट दिस इज द ओनली ग्लोबल ट्रीटी टू डील विद सिंगल इकोसिस्टम. एंड नो आइडिया हाउ मेनी टाइम्स यू मस्ट हैव रिवाइज्ड. See, the right answer of this question is D basically. None of the above is correct. First of all, China is not a member. China is not a member. Second of all, it's Ministry of Earth Sciences. It's Ministry of Earth Sciences, not the Ministry of Environment and Environment, Forest and Climate Change. It is the Ministry of Earth Science which is representing India in the Belmont Forum. Jo ki represent kare India ko. So D, none of the above is correct. China is not a member. India is a member and Ministry of Earth Science is representing. Australia is also a member. Japan is another member. To ye इसका सेक्रेटेरिएट कहाँ पर, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर बेस्ड है? कैन समबडी टेल मी वेयर इट इज़ लोकेटेड? इसका सेक्रेटेरिएट, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? आगे आपका क्वेश्चन आता है अबाउट एनसीएपी, विच वन इज़ इनकरेक्ट. इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको चूज करनी है. नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, इट इज़ द फर्स्ट एवर एफर्ट इन द कंट्री टू फ्रेम ए नेशनल फ्रेमवर्क फॉर एयर क्वालिटी मैनेजमेंट विद ए टाइम बाउंड रिडक्शन टारगेट्स. इट फोकसेज ऑन स्टेट बेस्ड प्लान्स. It aims at 20-30% reduction of PM 2.5, and PM 10 concentration by 2024, taking 2017 as the base year. NCAP will be institutionalized by respective ministries. So which one is correct here? ये एक इंटरनेशनल पार्टनरशिप है जो कि एक तरह से फंडिंग मोबाइलाइज करती है एनवायरमेंटल चेंजेस के लिए. जो एनवायरमेंट से रिलेटेड रिसर्च प्रोजेक्ट्स होते हैं, फंडिंग एट्सेट्रा, वो सब इसके अंदर मैनेज होता है. 2009 में ये एस्टेब्लिश की गई थी बेलमोंट फोरम. इंडिया को रिप्रेजेंट करता है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस. इंटरनेशनल पार्टनरशिप है दैट. वो दिस वॉज इन न्यूज़ रिसर्च और जो भी लाइक कोई भी बैरियर है अगर सस्टेनेबिलिटी का, वो रिमूव करना है, कोई प्रोजेक्ट असिस्ट करना है, फंडिंग देना है, तो वो सब इससे रिलेटेड डील करती है ये. ऑलराइट, और इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो क्या होता है, वो रोटेशनल होता है, इट्स नेवर फिक्स्ड. ये चीज़ मैं आपसे पूछ रही थी, इट्स ऑन रोटेशनल बेसिस. जो मेंबर कंट्रीज हैं उनके बीच में रोटेट होता है. जैसे कई बार, जैसे फ्रांस अभी 2015 में फ्रांस वॉज होस्टिंग 2015 से 17, तो इस टाइप से इसका रोटेशनल बेसिस पर सेक्रेटेरिएट होता है. 2.5 और PM, इट्स PM 2.5 हियर. PM 2.5 गाइस, आई हैव रेक्टिफाइड इट. फिर भी क्या कन्फ्यूजन है?
Okay, so the right answer of this question is, does anybody know the right answer? It's B basically. It focuses on city-based plans. इसके अंदर city-based plans हैं जिसमें non-attainment cities will be classified. Can you tell me the definition of non-attainment cities? Non-attainment cities are basically those cities which are consistently performing poor in terms of air quality. Air quality के terms में consistently जो poor perform कर रही हैं, so ये उससे related है. Alright, non-attainment cities को identify किया जाएगा. There are total 102 non-attainment cities जिनके अंदर ये plan implement किया जाएगा. And 20-30% is the target. Reduction करना है PM 2.5 एंड PM 10 के कॉन्सेंट्रेशन को, पार्टिकुलेट मैटर्स के कॉन्सेंट्रेशन को बाई 2024. ये टारगेट ईयर है. 2017 इज द बेस ईयर. रिस्पेक्टिव मिनिस्ट्रीज विल बी इंस्टीट्यूशनलाइज. देर आर सेवरल मिनिस्ट्रीज जो कि इंप्लीमेंट करेंगे. ओके, सो आगे आपका क्वेश्चन आता है विद रेफरेंस टू एन इनिशिएटिव कॉल्ड टीब. टीब इनिशिएटिव से रिलेटेड है. द इकोनॉमिक्स ऑफ इकोसिस्टम एंड बायोडाइवर्सिटी. इट इज़ एन इनिशिएटिव होस्टेड बाई UNEP, IMF एंड वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम. इट इज़ ए ग्लोबल इनिशिएटिव दैट फोकस इज ऑन ड्रॉइंग अटेंशन टू द इकोनॉमिक बेनिफिट्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी. इट प्रेजेंट्स एन अप्रोच दैट कैन हेल्प डिसीजन मेकर्स रिकोगनाइज, डेमोन्स्ट्रेट एंड कैप्चर द वैल्यू ऑफ इको सिस्टम्स एंड बायोडाइवर्सिटी. यूज एलिमिनेशन मैथड. दिस इज प्रीवियस ईयर क्वेश्चन. 1 and 2 ओनली, 3 ओनली, 2 and 3, 1, 2 and 3. सो विच वन इज करेक्ट यूर. हाँ, वेरी गुड. विच आर नॉन अटेनेबल. हो सकता है ये भी एक ऑप्शन में आपको दिया जाए. सो क्विकली, दिस इज प्रीवियस ईयर क्वेश्चन गाइज. इफ द फर्स्ट वन इज रॉन्ग यू हैव टू टेल मी कि ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर है. इफ द फर्स्ट वन इज रॉन्ग तो वाई इट इज रॉन्ग, क्यों गलत क्यों है ये, किसके अंडर है फिर ये टीब इनिशिएटिव. येस, द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज सी बेसिकली. फर्स्ट वन इज नॉट करेक्ट. ये एक इंटरनेशनल, ये क्या है, लाइक स्टडी हम बोल सकते हैं, विच इज़ लेड बाई एनवायरमेंटलिस्ट. ठीक है, इसके अंदर लेकिन जो रिसेंट एफर्ट्स जो लिए गए हैं दोज आर लेड बाई वर्ल्ड बैंक. वर्ल्ड बैंक सर्टेनली हैज सम लाइक कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन है, बट ऑल दीज इंस्टीट्यूशंस आर नॉट इन अंडर इट. ये जो सारे हैं UNEP, IMF, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ऑल दिस हैव नथिंग टू डू विद इट. ये एक इनिशिएटिव है विच इज लेड बाई एनवायरमेंटलिस्ट बेसिकली. 2 and 3 इज करेक्ट हियर. आगे आपका क्वेश्चन आता है विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग UNREDD+ प्रोग्राम. सो आपसे पूछा गया है कि UNREDD+ फोकस किस पे करता है. प्रोटेक्शन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, रेजिलियंस ऑफ फॉरेस्ट इको सिस्टम्स, पॉवर्टी रिडक्शन. 1 and 2 ओनली, 3 ओनली, 2 and 3 ओनली, ऑल ऑफ द अबव. सो इसमें आपका क्या आंसर होगा. नॉट UNFCCC, इट इज हाँ, इसका जो सेकेंड फेज़ है दैट इज़ होस्टेड बाई UNEP. जो इसका सेकेंड फेज चल रहा है अभी, दैट इज़ होस्टेड बाई UNEP. WAF और IMF का कोई इसमें वो नहीं है. ओके, सो द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज डी बेसिकली. यस, REDD+ इज वे बियॉन्ड REDD. इट नॉट ओनली फोकस इज ऑन डिफॉरेस्टेशन एंड डिग्रेडेशन. इसके अंदर सारे कुछ आ जाते हैं, बायोडाइवर्सिटी, वाइल्ड लाइफ, रेजिलियंस, फॉरेस्ट रीस्टोर करना और बाकी पॉवर्टी रिडक्शन, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, ये सब इसके अंदर इंक्लूड होता है. 1, 2 and 3 ओवरऑल डेवलपमेंट. आगे आपका आता है अबाउट फ्रेंड्स ऑफ द अर्थ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन. सो यहाँ पे सॉरी, आई फॉरगॉट टू ऐड टू ऑप्शंस, बोथ ऑफ द अबव. डी ऑप्शन इज नन ऑफ द अबव. फ्रेंड्स ऑफ द अर्थ वॉज फाउंडेड इन 1969 इन सैन फ्रांसिस.
इसको. इट बिकेम एन इंटरनेशनल नेटवर्क ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस इन 1971 विद ए मीटिंग ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स फ्रॉम फोर कंट्रीज, दैट इज यूएसए, स्वीडन, यूके, फ्रांस. सो विच वन इज करेक्ट हियर? Yes, India is had signed REDD Plus and not REDD. अच्छा, बायोकार्बन फंड जो है, जो फंडिंग मैकेनिज्म है अंडर REDD Plus, इट इज़ लेड बाय विच इंस्टीट्यूशन? ये जो फंड है ये किसके अंडर है? फर्स्ट ऑप्शन इज एशियन डेवलपमेंट बैंक, सेकेंड ऑप्शन इज यूरोपियन यूनियन, थर्ड ऑप्शन इज IMF एंड द फोर्थ ऑप्शन इज वर्ल्ड बैंक. यस, वर्ल्ड बैंक इज़ द राइट आंसर. और इसमें ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं. देखो, फ्रेंड्स ऑफ द अर्थ इंटरनेशनल में दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं. 1969 में इट वॉज फाउंडेड इन सैन फ्रांसिस्को एंड इसका जो हेडक्वार्टर है दैट इज़ बेस्ड इन एम्स्टर्डम. एम्स्टर्डम में इसका हेडक्वार्टर है एंड इट बिकेम एन इंटरनेशनल नेटवर्क ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इन 1971. एट दैट टाइम देर वर फोर कंट्रीज रिप्रेजेंटिंग दिस, USA, स्वीडन, UK एंड फ्रांस. तो ये दोनों इसके अंदर सही हैं. रिमेंबर इट वॉज इन न्यूज रिगार्डिंग दैट ऑयल अफ्रीका इज प्लानिंग टू बिल्ड ए ऑयल रिफाइनरी विच इज गोइंग टू बी द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रिफाइनरी. 2022 तक द रिफाइनरी वुड प्रोसेस 650,000 बैरल्स ऑफ क्रूड ऑयल डेली. ऑलराइट, आगे आपका क्वेश्चन आता है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग अबाउट वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूट? वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूट इज ए ग्लोबली फोकस्ड एनवायरमेंटल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन बेस्ड इन वॉशिंगटन DC. World Watch was named as one of the top 10 sustainable development research organization by Globe Scan Survey of Sustainability Experts. The State of the World report tracks social, environmental and economic trends and publishes data and analysis. Vital Signs report on annual assessment of urgent global environmental problems and the innovative ideas proposed and applied across the globe to address them. ये दोनों जो हैं, दिस टू रिपोर्ट्स आर रिलीज्ड बाय वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूट. इसी के द्वारा ये रिलीज़ की जाती है. दैट इज़ व्हाई द ऑप्शंस आर गिवन हियर. वन एंड टू ओनली, टू एंड थ्री ओनली, वन टू एंड फोर, ऑल ऑफ द अबव. या इट्स, इसकी जो स्ट्रेटेजी दैट हैज़ बिन रिलीज ना, बट वी आर अग्रिंग विद REDD Plus. हम REDD में हमारा पार्टिसिपेशन नहीं था, बट मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज हैज़ रिलीज स्ट्रेटेजी टू इम्प्लीमेंट REDD Plus इनिशिएटिव्स. ऑलराइट, सो यहाँ पर कौन सा आंसर सही है? ऑल ऑफ द अबव. देखो, ये जो दो रिपोर्ट है ये दोनों रिपोर्ट सही हैं. दिस टू आर रिलीज्ड बाय वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूट, बट इनका जो डेटा है दैट इज इंटरचेंज्ड. यहाँ पर ये जो है स्टेट ऑफ द वर्ल्ड रिपोर्ट, ये क्या करती है, एनुअली असेस करती है जो भी अर्जेंट ग्लोबल एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स होती हैं उनको असेस करती है और आइडियाज प्रपोज करती है अक्रॉस द ग्लोब टू एड्रेस दैम. और जो वाइटल साइंस रिपोर्ट है वो ट्रैक करती है सोशल, एनवायरमेंटल एंड इकोनॉमिक ट्रेंड्स और उसके बाद डेटा पब्लिश करती है. तो यहाँ पर ये दोनों इंटरचेंज किए हुए हैं. सो थर्ड एंड फोर्थ इज़ नॉट करेक्ट हियर. फर्स्ट एंड सेकेंड इज़ करेक्ट. वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूट, इट इज़ बेस्ड इन वॉशिंगटन DC एंड यस, इट वॉज नेम्ड एज वन ऑफ द टॉप 10 सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस. सो ए इज़ द राइट आंसर हियर. वन एंड टू ओनली, थर्ड एंड फोर्थ के अंदर इनका जो रिपोर्ट्स का डेटा वो चेंज किया हुआ है. ओके, ऑलराइट, सॉरी इट्स मार्क्ड ऑलरेडी. आगे आपका क्वेश्चन आता है, विच ऑफ द फॉलोइंग आर द पैरामीटर्स अंडर द क्लाइमेट वल्नरेबिलिटी इंडेक्स? परसेंटेज ऑफ एरिया अंडर फॉरेस्ट, दिस इज योर लास्ट क्वेश्चन, एंड पॉपुलेशन डेंसिटी, एवरेज मैन डेज अंडर नरेगा. वन एंड टू ओनली, टू एंड थ्री, वन एंड थ्री, वन टू एंड थ्री, एंड हु रिलीजेस क्लाइमेट वल्नरेबिलिटी इंडेक्स, वो भी आप मुझे बताना. ओके, सो लेट्स कंक्लूड दिस सेशन एंड थैंक्स अ लॉट फॉर द ग्रेट रिस्पॉन्सेज. ये
काफ़ी जल्दी चला गया सेशन. ओके, सो एक इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पर है कि आम टीचिंग लाइव ऑन अनअकैडमी प्लस, इफ़ यू विश टू कवर योर एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी, तो अभी 2019 के लिए देयर इज दिस रिविजन कोर्स गोइंग ऑन, और बाकी 2020 के लिए जून 2 से कोर्स स्टार्ट हो रहा है एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी प्लस डिजास्टर मैनेजमेंट, इंक्लूडिंग डिजास्टर मैनेजमेंट. उसके बाद आपका जून 3 से मैथ्स ऑप्शनल का कोर्स स्टार्ट हो रहा है, मैथ्स ऑप्शनल. सो ऑल दोज पीपल हु आर ऑप्टिंग फॉर मैथमेटिक्स एज देयर ऑप्शनल, एंड दिस इज अवेलेबल एट क्वाइट नॉमिनल प्राइस, क्योंकि 3 months का भी अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो इट विल कॉस्ट यू 17,000. इफ़ यू वॉन्ट डिस्काउंट यू कैन रीच टू मी ऑन लर्नर्स ऐप और ऑन फेसबुक और टेलीग्राम ग्रुप. अनदर इंपॉर्टेंट थिंग, ये कोर्स जो होगा 80 सेशंस होंगे इसमें, एंड देयर विल बी मॉक असाइनमेंट्स, एंड वी विल डिस्कस ऑल दिस थिंग्स ड्यूरिंग द क्लास, और टेलीग्राम ग्रुप पे आपके सॉल्यूशंस आंसर शीट्स आल चेक. सो यू कैन जॉइन दिस कोर्स बिफोर जून 3, क्योंकि क्लासेस के साथ ही आपको नोट्स प्रिपेयर करने पड़ेंगे, सो यू कांट मिस द लाइव क्लासेस. ओके, सो जून 3 से आप एनरोल कर सकते हो. राइट, सो लेट्स कंक्लूड द सेशन हियर. थैंक्स अ लॉट, थैंक यू सो मच फॉर ग्रेट रिस्पॉन्सेज. आवर नेक्स्ट सेशन विल बी टुमारो एट द सेम टाइम 9 PM. प्लीज बी देयर. थैंक यू सो मच.